हे गाइस व्हाट्सअप, आई होप यू आर डूइंग एब्सोल्युटली फाइन। तो गाइस ये रहा हमारा बिल इस पावर बैंक का, जो कि मुझे इसका कॉस्ट पड़ा 1599 रुपये, यानी कि 1 रुपये कम 1600। और इसके साथ गाइस हमें एक मिल जाता है 1 रुपये का सैनिटाइज़र, जो कि एक अच्छी बात है, जो कि हमें इस पैकेट में ही मिला है रियलमी की तरफ से। इस पेंडेमिक सिचुएशन को देखते हुए रियलमी वाले जो है 1 रुपये का सैनिटाइज़र दे रहा है, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगा ये चीज़ देख के। तो ये रहा गाइस रियलमी पावर बैंक 2, जो कि 20,000 mAh का एक पावर बैंक है। और चलिए गाइस इसका हम सील ब्रेक करते हैं। तो ये रहा मेरा रामपुरी चाकू, और इसे हम पीछे साइड से यानी कि बैक साइड से है इसका सील यहाँ से ब्रेक करते हैं, और उसके बाद इसको हम निकालते हैं यहाँ से इस डब्बे से इस पावर बैंक को। तो चलिए फटाफट से निकाल लेते हैं। तो गाइस देख सकते हैं ये रहा रियलमी का पावर बैंक। तो इसके साथ गाइस और क्या कुछ हमें देखने को मिलता है, तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले गाइस ये रहा हमारा मैनुअल यूजर गाइड्स, जो कि आप पढ़ सकते हैं। हम इसे साइड में रखते हैं, बाद में पढ़ेंगे। और गाइस हमें एक छुटकू जैसा केबल मिल जाता है, जो कि एक माइक्रो USB A टू माइक्रो USB C और माइक्रो USB देखने को मिल जाता है, जो कि एक अच्छी बात है गाइस। यानी कि गाइस अगर आपका स्मार्टफोन माइक्रो USB सपोर्ट करता है, यानी कि आपके स्मार्टफोन में माइक्रो USB पोर्ट है, तो आप बड़े ही आसानी से इसी केबल के जरिए से इस पावर बैंक के थ्रू अपने स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हैं बड़े ही इजीली से। यानी कि आपको मार्केट से अलग कोई केबल खरीदने की जरूरत नहीं है। ये गाइस देख सकते हैं इस पावर बैंक के ऊपर में रियलमी वालों ने अपने बड़े अक्षर में ब्रांडिंग की है, और इधर 20,000 mAh बड़े अक्षर में लिखा गया है। और इस साइड में गाइस आपको पोर्ट्स देखने को मिल जाता है। तो ये रहा गाइस पावर ऑन ऑफ बटन, और ये रहा USB टाइप C, और ये रहा गाइस 2 USB टाइप A। तो तीनों ही गाइस जो है आउटपुट है, और USB टाइप C जो है गाइस वो इनपुट और आउटपुट दोनों ही है। तो अगर आपके पास कोई ऐसा डिवाइस है गाइस जो USB टाइप C टू USB टाइप C है, तो उसके थ्रू आप चार्ज कर सकते हैं। यानी कि गाइस आप इस पावर बैंक के साथ में 3 अलग अलग डिवाइसेस को एक ही साथ चार्ज कर सकते हैं। दैट्स गुड। और इसके डब्बे के बैक साइड में कुछ इंपॉर्टेंट बातें लिखी गई है, जो आपको जानना बेहद ही आवश्यक है। तो इसमें जो है बताया जा रहा है कि 18 वाट मैक्स आपको क्विक चार्ज का सपोर्ट मिलता है। लो करंट मोड फॉर AIoT डिवाइस के लिए भी मिल जाता है सपोर्ट, यानी कि आप इसमें स्मार्ट वॉच और आप जो है स्मार्ट बैंड्स को भी चार्ज कर सकते हैं इस पावर बैंक के थ्रू। टाइप C आपको एक आउटपुट मिल जाता है और इनपुट दोनों ही वर्क करता है, जो कि बहुत ही बेहतरीन बात है। 14 लेयर ऑफ सर्किट प्रोटेक्शन मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और ट्रिपल आउटपुट आपको मिल जाता है, और यहाँ पर हाई डेंसिटी लिथियम पॉलीमर बैटरी मिल जाती है, जो कि एक बहुत ही अच्छा पावर बैंक है। लिथियम पॉलीमर बैटरी आपको देखने को मिल जाता है इस पावर बैंक में। और यहाँ पर गाइस कुछ मेंशंस किया हुआ है, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं गाइस, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है रेटेड बैटरी कैपेसिटी 20,000 mAh है 74 WHO के साथ। लेकिन इसका गाइस ओरिजिनल जो रेटेड आउटपुट कैपेसिटी है वो है 13,000 mAh। यहाँ पर देख सकते हैं गाइस 13,000 mAh का है, यानी कि ये पावर बैंक जो है ओरिजिनल में 13,000 mAh का बैटरी है। यानी कि अगर आप 5,000 mAh का आपके पास स्मार्टफोन है, तो इससे आप जो है 2 बार फुल चार्ज कर सकते हैं, और तीसरे बार में आप जो है 70% लगभग चार्ज कर सकते हैं। यानी कि आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं 13,000 mAh का ये ओरिजिनल में पावर बैंक है। तो आपका अगर 5,000 mAh का बैटरी है, तो आप हिसाब से आप अंदाज़ा लगा लीजिए, कैलकुलेट कर लीजिए कि आपका कितना बार चार्ज होगा। 4,000 mAh का बैटरी का स्मार्टफोन अगर आपके पास है, तो आप उस हिसाब से कैलकुलेट कर लीजिए आप कितना बार चार्ज कर सकते हैं इस पावर बैंक से। और यहाँ पर गाइस इनपुट देख सकते हैं USB से आपको मिल जाता है, जो कि 5 वोल्ट 3 एम्पियर मैक्सिमम है, और 9 वोल्ट 2 एम्पियर पर मैक्सिमम मिल जाता है, और 12 वोल्ट 1.5 एम्पियर मैक्सिमम मिल जाता है। यानी कि 18 वाट आपको मैक्सिमम इसमें इनपुट मिलता है, और आउटपुट भी गाइस आपको जो है मैक्सिमम 18 वाट ही मिलता है, जो कि आपको एक USB C मिल जाता है, USB A मिल जाता है, और एक मल्टी पोर्ट भी मिल जाता है इसके साथ। तो ये रहा गाइस रियलमी का पावर बैंक, आप देख सकते हैं बड़े एकदम लेटर में लिखा हुआ है रियलमी पावर बैंक के ऊपर में, जो कि देखने में भी बहुत सुंदर और खूबसूरत लग रहे हैं। और गाइस इसका जो डिज़ाइन है वो मुझे बहुत ही बढ़िया लगा, क्योंकि MI का भी जो पावर बैंक एक 20,000 mAh का आता है MI की तरफ से। तो गाइस वो मैंने इसलिए नहीं ख़रीदे, इसलिए क्योंकि गाइस उसका जो है मतलब डिज़ाइन मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, क्योंकि मेरे एक दोस्त थे उसने ख़रीदा है। तो मैंने उसके पावर बैंक को देखा, हाथ में लिया, तो मुझे उतना अच्छा फील नहीं लग रहा था, मतलब इन हैंड फील्ड जो कहते हैं वो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि उसका जो डिज़ाइन गाइस है ईंट के जैसा है। आप देख सकते हैं उसका जो डिज़ाइन है ईंट जैसा है, लेकिन इसमें गाइस जो है कर्व्ड डिज़ाइन मिलता है, जिसके कारण से गाइस जो हाथ में पकड़ने में इन हैंड फील्ड है वो काफ़ी अच्छा लगता है। इस कारण से जो है गाइस मैंने रियलमी का पावर बैंक मंगाया। लेकिन गाइस वो पावर बैंक भी बहुत ही अच्छा है। अगर आपको ईंट जैसे डिज़ाइन, मतलब उस तरह का डिज़ाइन अगर आपको पसंद है, तो आप MI का पावर बैंक ले सकते हैं बेझिझक, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। और अगर आपको मेरी तरह कर्व्ड वाली डिज़ाइन पसंद है, तो फिर आप रियलमी पावर बैंक के साथ जा सकते हैं। बट दोनों ही गाइस पावर बैंक बहुत ही बढ़िया है इस प्राइस पॉइंट पर।
तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और थोड़ी सी भी आपको इस वीडियो से मदद मिली हो, कुछ जानकारी मिली हो, तो गाइस इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपका कोई दोस्त इस पावर बैंक को लेना चाहता है तो इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनको इस वीडियो से आइडिया लग जाए। और गाइस अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में जो आपको बेल आइकन दिख रहा है उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स। जय हिंद।